60, 70, 80 डेज साल में आपका सोलर वाटर हीटर परफॉर्म नहीं करता है, क्योंकि सोलर वाटर हीटर सन की रेस पे काम करता है और सन 80 दिन नहीं आएगी, अप्रॉक्सीमेटली 60 to 80 डिपेंडिंग ऑन लोकेशन। तो आपको दूसरे सोर्स ऑफ हीटिंग यूज़ करना पड़ेगा। अब आप गीज़र खरीदोगे तो वो आपको महंगा पड़ने वाला है, तो आप क्या करें, कोई भी कंपनी, वेरिस्टल सोलर कंपनी या हमें को बोलिए, हम आपको इलेक्ट्रिकल बैकअप कॉइल दे देंगे और इलेक्ट्रिकल बैकअप कॉइल यहाँ लग सकती है। वो इलेक्ट्रिकल कॉइल आपके टैंक के अंदर में डाल दिया जाएगा और 1 मीटर का केबल छोड़ दिया जाएगा। आप उस 1 मीटर के केबल को और वायर जोड़ के आप कहीं पे प्लग दे सकते हैं। तो जब भी वो 80 दिन आएंगे, लेट्स से आज वो दिन है जहाँ पे आपको धूप नहीं मिला, तो कल सुबह मॉर्निंग में आप इलेक्ट्रिकल बैकअप कॉइल को ऑन कीजिए, वेट फॉर सम टाइम, नहाइए और स्विच ऑफ कर दीजिए।